देखिए हम लोग बैठे हुए हैं बोट के अंदर और भैया अपने चप्पू चला रहे हैं। और सामने लेक का नज़ारा देखिए जो लेके जा रहे हैं। ढीला करके लगा लो। ये आदर्श को लगता है बहुत परेशानी हो रही है, कह रहा मेरा ढीला कर दो, मेरा टाइट कर दो। मेरा नहीं, पापा को बोल रहा है। और अपने पापा को भी परेशान कर रहा है। खैर कुछ भी हो, लेकिन ये नज़ारा बहुत खूबसूरत है। और ऐसा नज़ारा यार कहाँ देखने को मिलता है दोस्त। हम लोग रहते हैं अपने शहर में, शहरों में कहाँ देखने को मिलता है। ब्यूटीफुल उसका फूल।